सूखे मैदान में एक छोटा आम का पौधा तेज धूप से मुरझा रहा था। पास ही रहने वाली एक नन्ही गौरैया रोज चोंच में पानी लाकर पौधे पर डालती थी। वो उसकी छाया में बैठकर उसका ख्याल रखती। धीरे धीरे पौधा बड़ा पेड़ बन गया और उस पर मीठे आम लगने लगे। गौरैया पेड़ पर घोंसला बनाकर खुशी से रहने लगी और उसके अंडे भी सुरक्षित थे। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ टूट गया और घोंसला गिर गया। अंडे टूट गए। कुछ समय बाद उसी जगह से नया पौधा उगाया, लेकिन गौरैया अपनी पुरानी यादों को सोचकर चुपचाप रोती रही।